Good morning, students. Again, coming back to the story on the enemy. This is the fifth part. Earlier, we had seen that Dr. Sadow had told the general about the enemy soldier, that he is hidden. He have been sheltered in his home, and because he doesn't care, but as a doctor, he just wanted to treat him. Then general assures him that he will send assassins and they will take care of this American soldier. They would kill him, and in fact they would even remove the body. This thing he did not mention to Hannah because he was afraid that Hannah, sensing that assassins will be coming in their house, she might be little bit nervous, so he did not mention. But for 3 nights Dr. Sadow was not able to sleep well. First night assassins did not turn up, second night also there, and third night, and finally he decided that he should do something about this particular man. And in fact he offered him that you can row to the nearest island. There were the island which were just near the coast, Japanese coast, and they were not fortified as they were too near to the shore to be fortified. And this Sadow told that he will give him his boat, and in fact he will put some eatables, and he can row to that. And since the water was deep enough, many fathoms deep, the Korean's boat normally come near that those islands for fishing. The young man did not want to leave because he was in a dilemma that what will happen. But Dr. Sadow told him that this is not hidden, that you are here, and so it is a must that you should leave this place. And in fact we know that he was helping him to move away. Now moving to the page number 44, the young man nodded in perfect comprehension. Okay, he said simply, and that until evening Dr. Sadow did not meet this American. He was busy preparing the things for his escaping. As soon as it was dark, he had dragged the stout boat down to the shore, and in it he put food and bottled water that he had bought secretly during the day, as well as two quilts he had brought at a pawn shop. The boat he tied to a post in the water. As the tide was high, there was no moon, and he worked without a flashlight. See, all this he did, and this he did in the total darkness. As the tide was high, he tied the boat to the shore, just near the shore, and a moon was not there. And in fact this thing was he was doing without a flashlight. As if he had took the help of the flashlight, he might have been spotted by the persons. When he came to the house, he entered as though he had were just back from his work. So Hannah knew nothing. In fact he pretended that he was just coming from the work, so Hannah also did not know anything about this plan. Hannah told Yummy was here today, she said, as she served him supper. Though she was so modern, still she did not eat with him. See, this is the Japanese tradition. अपने यहाँ पे भी है कि जब पति खा ले उसके बाद खाते हैं. आजकल तो खैर अलग बात है, बाकी तो पहले पति खाएगा फिर वो खाएगा. ये हैना ने भी जापनीज जो कल्चर है उसमें ये देख रहे हैं यहाँ पे है कि हैना उसके साथ नहीं खाती है, जबकि पहले वो खा लेते उसके बाद.
Yami cried over the baby. She went on with a sigh. She misses him so. और उसने कहा कि आज यमी आई थी और यमी रो रही थी और उसको बहुत दुख हो रहा था बेबी के लिए. द सर्वेंट्स विल कम बैक एज सून एज द फॉरनर इज गॉन. सड़व ने और कुछ नहीं कहा, बस इतना ही कहा कि सर्वेंट्स वापस आ जाएंगे जब ये फॉरनर चला जाएगा. ही वेंट इन टू द गेस्ट रूम दैट नाइट बिफोर ही वेंट टू द बेड हिमसेल्फ एंड चेक्ड केयरफुली द अमेरिकन टेम्परेचर. और सोने के पहले वो अमेरिकन के रूम में गया, वहाँ जाके उसको चेक किया, उसका टेम्परेचर देखा कि इट वॉज ओके. द स्टेट ऑफ द वुंड, जो वुंड था उसको देखा. एंड हिज हार्ट एंड पल्स, हार्ट और पल्स में जब उसने देखा तो पल्स वॉज इरेगुलर. बट होता ना जब हम एंशियस होते हैं, दैट इज द एक्साइटमेंट कि आज मैं यहाँ से भाग जाऊँगा, आज़ाद हो जाऊँगा. तो ये जो एक्साइटमेंट है उसकी वजह से शायद उसकी धड़कनें तेज थी. द यंग मैन्स पेल लिप्स वर प्रेस्ड टुगेदर एंड हिज आइज बर्न, ओनली द स्कार ऑन हिज नेक वर रेड. और जो नेक पे जो स्कार थे वो थोड़े से रेड हो रहे थे. तब यंग मैन ने हिम्मत करके कहा, आई रियलाइज यू आर सेविंग माई लाइफ अगेन. एंड ही टोल्ड सड़व, नॉट एट ऑल, इट इज़ ओनली इनकन्वीनियंट टू हैव यू हियर एनी लॉन्गर. मगर सी डॉक्टर सड़व का आंसर, उसको ऐसा दिखाना ही नहीं था कि आई हैव सम सिंपैथी विद यू. ही जस्ट टोल्ड दैट नो, नॉट एट ऑल, इट इज़ ओनली इनकन्वीनियंट टू हैव यू हियर एनी लॉन्गर. बोला कि तुम यहाँ हो तो ये इनकन्वीनियंट है. ही हैड हेजिटेटेड अ गुड डील अबाउट गिविंग द मैन अ फ्लैश लाइट, बट ही हैड डिसाइडेड टू गिव इट टू हिम. सी द फ्लैश लाइट का काम क्या होता है कि आप देख सकते हैं, मगर जब आप वो फ्लैश लाइट ऑन करते हैं तो आपको भी बहुत दूर से अगर कोई वहाँ देख रहा है, नज़र रख रहा है, तो वो भी देख सकता है. और इसीलिए डॉक्टर सड़व हेजिटेटेड, थोड़ा हिचक रहे थे कि उसको दे या नहीं दे फ्लैश लाइट. बट ही हैड डिसाइडेड टू गिव इट टू हिम आफ्टर ऑल. इट वॉज अ स्मॉल वन, हिज ऑन, उसकी खुद की थी, विच ही यूज्ड एट नाइट व्हेन ही वॉज कॉल्ड. और ये जो हमें वो तभी यूज़ करते थे, वो खुद की लाइट थी और डॉक्टर को जब रात को बुलाते थे इमरजेंसी में तो वो लाइट लेके जाते थे. इफ़ Your food runs out before you catch a boat, he said. Signal me two flashes. At the same instant, the sun drops over the horizon. Do not signal in darkness, for it will be seen. If you are all right but still there, signal me once. You will find fresh fish easy to catch, but you must eat them raw. A fire would be seen. Okay? The young man breathed. और see the instruction, ये जो instruction थे डॉक्टर सड़व ने उसको दिए कि अगर तुम्हारा खाना ख़त्म हो जाए उसके पहले कि कोरियन बोट आने के पहले, तो तुम शाम के समय लाइक एट द डस्क, जब लगभग सूरज होराइजन पे है, तब तुम मेरे को टू फ्लैश करना. द डू नॉट, और ये भी कहा कि रात को सिग्नल नहीं करना क्योंकि वो शायद कोई देख लेगा. और इफ़ यू आर ऑल राइट बट स्टिल देयर, अगर तुम्हारा खाना है और तुम भी वहीं हो तो सिर्फ एक बार टिप करना, तो मैं समझ जाऊँगा कि अभी तुम्हें कोरियन बोट नहीं मिली है और तुम वहीं पे हो. इसके अलावा उसने ये भी कहा कि वहाँ पे फ्रेश फिश मिल जाएगी, पकड़ने मिल जाएगी तुम्हें, पकड़ के रो कच्चा ही खाना है, रो यानी कच्चा ही खाना है, क्योंकि आग जलाओगे पकाने के लिए तो आग का जो धुआं है, आग काफ़ी दूर से दिख जाएगी, इसलिए वो मत करना. ओके, द यंग मैन ब्रीदेड. नाउ मूविंग टू पेज नंबर 45. ही वॉज ड्रेस्ड नाउ इन अ जैपनीज क्लोथ विच सड़व हैड गिवन हिम. अब उसने जैपनीज क्लोथ पहन रखे थे कपड़े. And at the last moment, Sadhav wrapped a black cloth over his blonde head.
सी, ये अमेरिकन था, इसके जो बाल थे वो सुनहरी थे. एंड दिस मे हैव कॉज ए रिफ्लेक्शन इन द नाइट ऑल्सो बिकॉज ऑफ ए लाइट. सो लास्ट में जब वो उसको तैयार कर दिया तो फाइनली उसके बालों पे उसने ब्लैक कलर का कपड़ा लपेट दिया. नाउ सडव सेड, और सडव ने कहा अब. द यंग अमेरिकन विदाउट ए वर्ड शॉक सडव्स हैंड वार्मली एंड देन वॉक क्वाइट वेल अक्रॉस द फ्लोर एंड डाउन द स्टेप्स इन टू द डार्कनेस ऑफ द गार्डन. वंस ट्वाइस सडव सॉ हिज लाइट फ्लैश टू फाइंड हिज वे, बट दैट वुड नॉट बी सस्पेक्टेड. ही वेटेड अंटिल फ्रॉम द शोर देर वॉज वन मोर फ्लैश, देन ही क्लोज द पार्टीशन दैट नाइट ही स्लेप्ट. और वो अमेरिकन को जब वो वहाँ से गया, घर से निकला, उसने डॉक्टर सडव का हाथ मिलाया एंड एक आधी बार उसने जरूर लाइट जलाई ताकि रास्ता दिखे, मगर वो इतना मैटर नहीं करता. एंड फाइनली ही वेटेड अंटिल शोर पे पहुंचने के बाद उसने एक बार और लाइट जलाई ताकि वो जो पोस्ट पे बोट बंधी हुई उसको खोल दिया. एंड देन ही क्लोज. उस रात डॉक्टर सडव को अच्छे से नींद आई एंड देन ही स्लेप्ट. नाउ अब डॉक्टर सडव को जनरल ने बुलाया एंड जनरल ने ऐसे ही उसको एक्चुअली में अटैक आ गया था, तो डॉक्टर सडव ने उसका इलाज किया. एंड लगभग हफ्ते भर बाद जब वो जनरल वापस ठीक होने लगा, तब यू से द मैन एस्केप्ड, द जनरल आस्क्ड फेंटली. ही हैड बीन ऑपरेटेड अपॉन ए वीक बिफोर, एन इमरजेंसी ऑपरेशन टू विच सडव हैव बीन कॉल्ड इन द नाइट. फॉर 12 आवर्स सडव हैड नॉट बीन श्योर द जनरल वुड लीव. और उन्होंने रात को अटैक हुआ उनके, मतलब जनरल पे जो बीमारी है उनका, उसका अटैक हुआ एंड ही वॉज कॉल्ड. एंड 12 घंटे तक तो जनरल, डॉक्टर सडव को भी पता नहीं था ऑपरेशन के बाद कि जनरल जिएगा या मर जाएगा. द गैल ब्लैडर वॉज मच इन्वॉल्व, यानी जो बॉडी का पार्ट है गैल ब्लैडर वो इन्वॉल्व था, उसमें कोई प्रॉब्लम थी. देन द ओल्ड मैन हैड बिगैन टू ब्रीद डीपली अगेन टू डिमांड फूड. सडव हैड नॉट बीन एबल टू आस्क अबाउट द असैसिन्स. और डॉक्टर सडव ने कुछ ऐसा पूछा नहीं कि असैसिन्स आए नहीं, आपने तो कहा था. सो फार एज ही न्यू दे हैड नेवर कम, उसको ये पता था कि असैसिन्स कभी आए ही नहीं. द सर्वेंट्स हैड रिटर्न एंड यमी हैड क्लीन द गेस्ट रूम थरोली एंड हैड बर्न सल्फर इन इट टू गेट द वाइट मैन स्मेल आउट ऑफ इट. इनफैक्ट उसने ये किया, जो सर्वेंट उसके जाते ही सर्वेंट्स भी आ गए. और इनफैक्ट यमी ने तो जो गेस्ट रूम था उसको एकदम साफ किया एंड शी इवन बर्न सल्फर, ताकि जो बदबू है उस वाइट मैन की वो एकदम से चली जाए. नोबडी सैड एनीथिंग, ओनली द गार्डनर वॉज क्रॉस बिकॉज ही हैड गॉट बिहाइंड विद द क्रिसेंटिमम्स. और एक्चुअली सिर्फ गार्डनर ही था जो थोड़ा सा विचलित था, बिकॉज उसका जो वो पेड़ों का काम होता है उसमें वो थोड़ा सा पीछे रह गया था. अगर आपको तो ये जो है क्रिस्टन टेमस, यानी गुलदाउदी, जो गुलदाउदी के जो फूल होते हैं वो पर्टिकुलर उस सीज़न में आते हैं. एंड यहाँ पे बिकॉज ऑफ दिस फॉरेनर, वो जो गार्डनर है वो काम नहीं कर पाया और वो बाहर चला गया था, तो वो थोड़ा सा बहुत नाराज़ था. बट आफ्टर ए वीक सडव फेल्ट द जनरल वॉज वेल इनफ टू बी स्पोकन अबाउट द प्रिजनर. और फाइनली जब जनरल थोड़े से ठीक हुए तब डॉक्टर सडव को लगा कि हाँ अब इनसे मैं बात कर लूँ. यस एक्सीलेंसी ही एस्केप्ड, यानी 7 दिन बाद जब जनरल थोड़े ठीक हुए तब वो
जनरल ने पूछा था कि भाई हाँ वो एस्केप हो गए, तो वो कहते हैं यस एक्सेलेंसी ही एस्केप, सलो नाउ सैड ही कव सिग्निफाइंग दैट ही हैड नॉट सैड ऑल ही माइट हैव सैड बट वॉज अनविलिंग टू डिस्टर्ब द जनरल फर्दर. बट द ओल्ड मैन ओपनड हिज आई सडनली. फिर वो जनरल को ज़्यादा डिस्टर्ब भी नहीं करना चाहते बिकॉज ही हैड ए मेजर ऑपरेशन, और इसीलिए वो कुछ चुपी थे. तभी जनरल कहता है दैट प्रिजनर, बोला कि हाँ वो प्रिजनर, डिड आई नॉट प्रोमिस यू आई विल किल हिम फॉर यू. वो तब जनरल एकदम याद करके कह रहे हैं कि मैंने कुछ कहा था तुम्हें शायद कि मैं तुम्हारे लिए वो प्रिजनर को मार दूंगा, ऐसा कुछ कहा था. एंड नाउ टर्निंग टू द नेक्स्ट पेज, यू डिड एक्सेलेंसी. डॉक्टर सड़ो कहते हैं हाँ हाँ वेल वेल. अभी द ओल्ड मैन सैड इन अ टोन ऑफ अमेजमेंट, सो आई डिड, अच्छा मैंने कहा था. बट यू सी आई वॉज सफरिंग अ गुड डील, द ट्रूथ इज आई थॉट ऑफ नथिंग बट माई सेल्फ, इन शॉर्ट आई फॉरगॉट माई प्रोमिस टू यू. तो वो कहते देखो तुम जानते हैं, एकदम अमेजमेंट कहते हैं, अच्छा अच्छा हाँ मैंने कहा था. बट यू सी, बट देखो मेरे को मेरी खुद की हालत सही नहीं है. द ट्रूथ इज आई थॉट ऑफ नथिंग बट माई सेल्फ, इन शॉर्ट आई फॉरगॉट माई प्रोमिस टू यू. बोला कि मेरी जो प्रोमिस थी वो मैं भूल गया कि मैं उसको प्रिजनर को असैसिंस भेज के मार दूंगा. आई वंडर्ड योर एक्सेलेंसी, इट वॉज सर्टनली वेरी केयरलेस ऑफ मी, द जर्नल सैड. बट यू अंडरस्टैंड, अब जर्नल अपनी सफाई दे रहा है बिकॉज उसको ये नहीं दिखाना है कि मैं भूल गया था और मैं पेट्रोटिक नहीं हूँ वगैरह वगैरह, तो इसलिए वो कह रहा है. बट यू अंडरस्टैंड इट इज़ नॉट लैक ऑफ पेट्रोटिज्म और डिरेक्शन ऑफ ड्यूटी, यानी पेट्रोटिज्म यानी जो देशभक्ति है वो मेरे में कमी नहीं है, उसका कोई कमी नहीं है, या फिर मेरा ड्यूटी में ज़्यादा ढील नहीं दी मैंने. ही लुक्ड एंग्जियस, एक्चुअली वो बीमार थे इसीलिए वो कह रहे कि मैं बीमार था इसलिए मैं ये सब नहीं कर पाया. ही लुक्ड एंग्जियसली एट हिज डॉक्टर, If the matter should come out, you would understand that, wouldn't you? तब वो कहते हैं कि अगर कभी ये वाक्य मैटर बाहर आता है तो तुम्हें समझ जाओगे ना तुम, कि उसको बताना नहीं कि जनरल को भी पता था. सर्टनली योर एक्सेलेंसी, डॉक्टर सड़ाव भी कह रहे हैं. अब डॉक्टर सड़ाव को एक बात ध्यान में आ गई कि अब जो जनरल है उसकी मुट्ठी में है. He suddenly comprehended that journal was in the palm of his hand. कि जर्नल की जो नस है उसमें के हाथ में है, क्योंकि जर्नल को उसने बता दिया था, जर्नल ने वो काम नहीं किया. एंड फाइनली डॉक्टर सड़ाव को लगा कि अब तो जर्नल मेरे हाथ में है. एंड दैट एज ए कॉन्सिक्वेंस ही हिमसेल्फ वॉज परफेक्टली सेफ. अब उसका ये भी पता था कि कुछ भी हो जाए मैं तो सेफ हूँ, क्योंकि अगर कल को ये बात बाहर लीक भी होती है तो डॉक्टर सड़ाव कह सकते हैं कि उन्होंने उनको जनरल को कह दिया था, और जनरल अपने को बचाने के लिए डॉक्टर सड़ाव को ज़रूर बचाएंगे. एंड आई कैन स्वेयर ऑफ योर लॉयल्टी एक्सेलेंसी. अब डॉक्टर सड़ाव भी कह रहे हैं नहीं आप तो महान देशभक्त हो, उसके लिए तो कोई कह ही नहीं सकता. He said to the old general and to your zeal against the enemy. और आपका जो उत्साह है वो तो सब जानते हैं कि भाई आपका जो भावना है जो एनिमी के प्रति उससे तो सभी वाकिफ हैं. You are a good man, the general murmured and closed his eyes. You will be rewarded. और finally उन्होंने उसको कहते हैं मैं सड़ाव को कि तुम बहुत ही अच्छे इंसान हो और तुम्हें इनाम भी मिलेगा. बट सडाउ सर्चिंग द स्पॉट ऑफ ब्लैक इन द ट्यूलाइटेड सी दैट नाइट हैड हिज रिवॉर्ड. मगर सर डॉक्टर सडाउ का इनाम तो उनको मिल चुका था. उनका इनाम क्या था?
कि उस रात यानी शाम को वो वहाँ पे खड़े थे बालकनी पे देखने के लिए कि भाई सिग्नल क्या आता है, एक सिग्नल आता है या दो सिग्नल आते हैं। देर वॉज नो प्रिक ऑफ लाइट एट द डस्क, और डस्क के समय कोई भी सिग्नल नहीं आया। एक आता यानी मैं हूँ और मेरे पास खाना भी है, दो आता कि मैं हूँ मगर मेरे पास खाना नहीं है। मगर उस दिन एट डस्क देर वॉज नो सिग्नल, इसका मतलब नो वन वॉज ऑन द आइलैंड, हिज प्रिजनर वॉज गॉन सेफ डाउटलेस, फॉर ही हैड वॉन्ट हिम टू वेट ओनली फॉर कोरियन बोट। और उसको पता था कि वो चला गया होगा बिकॉज उन्होंने उसको कहा था कि भाई कोरियन बोट आ जाए तभी वो उसमें बैठ के चले जाना। ही स्टूड फॉर अ मोमेंट इन द वरांडा गेजिंग आउट टू द सी फ्रॉम व्हेंच द यंग मैन हैड कम दैट अदर डे नाइट एंड इनटू हिज माइंड। और उस थोड़ी देर के लिए तो वहाँ डस्क के टाइम में उन्होंने लाइट का देखा एंड फाइनली यहाँ पे उनको सब याद आने लगे उस वो आदमी कब आया था। ऑल्दो विदाउट रीजन देयर केम अनदर वाइट फेसेस ही हैड नोन, यानी वो जब अमेरिका में डॉक्टरी की पढ़ाई कर रहे थे MBBS, वहाँ पे जिन जिन से भी वो मिला उन सब के द प्रोफेसर एट हुज हाउस ही हैड मेट हैना, यानी उस प्रोफेसर का चेहरा आया जहाँ पे उसकी हैना से मुलाकात हुई थी। अ डल मैन एंड हिज वाइफ हैड बीन अ सिली टॉकेटिव वूमेन, इन स्पाइट ऑफ हर विश टू बी काइंड ही रिमेंबर हिज स्टोरी। भले वो अच्छा चाहती थी, वो प्रोफेसर उसके वाइफ दोनों ही ये फॉरेन स्टूडेंट्स के साथ अच्छे से चाहते थे कि इनके ताकि ये ऐसा फील नहीं करे कि ये कहीं बाहर हैं, तो मगर शी वॉज वेरी टॉकेटिव, ये सड़क को अच्छा नहीं लगता था। देन ही रिमेंबर्ड द ओल्ड टीचर ऑफ एनाटॉमी हु हैड बीन सो इंसिस्टेंट ऑन मर्सी विद द नाइफ, एंड देन ही रिमेंबर्ड द फेस ऑफ हिज फैट एंड स्लेंडरी लैंड लेडी। और एनाटॉमी के प्रोफेसर के बाद आया उसका लैंड लेडी। ही हैड हैड ग्रेट डिफिकल्टी इन फाइंडिंग अ प्लेस टू लिव इन अमेरिका बिकॉज ही वॉज अ जैपनीज। दिस आर द प्रेजुडाइज, कई बार होता है कि हम लोग जो होते हैं कि जैसे आप के पास मकान है, मकान को किराए पे देना है, हमारे यहाँ पे भी ये कल्चर है जो अच्छा नहीं है कि हम लोग पूछते हैं कि कौन से फैमिली को बिलोंग करते हो, कौन सी जात को बिलोंग करते हो, कौन से स्टेट को बिलोंग करते हो, ताकि एक जो प्रेजुडाइज है जो हमारे दिमाग में पहले से सेट है कि पर्टिकुलर ये कास्ट गंदी होती है, इनको तो नहीं देंगे, ये खाते पीते हैं इनको नहीं देंगे, और वगैरह वगैरह ऐसा कई जो पूर्वा जो हम लोग रखते हैं अपने दिमाग में वही ऐसे अमेरिकन्स भी रखते हैं। और उनका ये मानना था कि जापनीज को ये मकान नहीं देना चाहिए। जैसे अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा कि सड़ाव को वो प्रोफेसर और उसकी वाइफ भी अच्छे नहीं लगते थे। द अमेरिकन्स वर फुल ऑफ प्रेजुडाइज एंड इट हैड बीन बिटर टू लिव इन इट। और अमेरिकन्स के भी ऐसे प्रेजुडाइज थे कि भाई जापनीज अच्छे लोग नहीं होते हैं, इनके साथ इनको नहीं रखना चाहिए, और इसीलिए डॉक्टर सड़ाव को मकान भी नहीं मिलता था। And finally he managed to have some room, knowing himself their superior. It had been better to live in it, knowing himself their superior. Now how he had despised the ignorant and dirty old woman who had at last consented to house him in her miserable home. Or finally Dr. Sadao ne man maar ke वो जानते हैं कि वो लोग सुपीरियर हैं, जापनीज को ये है कि वो लोग सुपीरियर हैं, और इसीलिए वो लोग जो अमेरिकन है वो देते नहीं हैं। और फाइनली ये जो लेडी ने एक गंदा सा रूम, डर्टी रूम, वो जो था ओल्ड वुमन ने उसको एक दे दिया
डर्टी ओल्ड वुमेन, और ये भी वो वुमेन भी साफ सुथरी नहीं रहती थी, ऐसा डॉक्टर सड़ाऊ का प्रेजुडाइज है, उनको भी ऐसा लगता है। लास्ट कंसेंटेड ए मिजरेबल होम, ही हैड वंस ट्राइड टू, ही हैड वंस ट्राइड टू बी ग्रेटफुल टू हर बिकॉज शी हैड इन हीज लास्ट ईयर नर्स्ड हिम थ्रू इन्फ्लुएंजा। तो यहाँ पे हम ये भी देखते हैं कि जब डॉक्टर सड़ो पढ़ाई कर रहे थे उस समय लास्ट में वो बीमार भी हो गए थे, और जब वो बीमार हो गए थे उस बीमारी के समय में ये जो ओल्ड फैट लेडी थी जिसके बारे में डॉक्टर सड़ो कह रहे थे, वो उन्होंने उसकी सेवा की थी कि हाँ बीमार है बच्चा, तो उसकी सेवा की थी, और इसीलिए डॉक्टर सड़ो उसके साथ अच्छा बिहेव भी करते थे। एंड शी हैड नर्स्ड हिम। नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट पेज, इन्फ्लुएंजा, बट इट वॉज डिफिकल्ट फॉर शी वॉज नो लेस रिपल्सिव टू हिम इन हर काइंडनेस। नाउ ही रिमेंबर द यूथ, और फाइनली उनके चेहरे के सामने आ गया वो हैगर्ड फेस ऑफ हिज प्रिजनर, यानी जो प्रिजनर है उसका चेहरा सामने आ गया। वाइट रिपल्सिव, स्ट्रेंज ही थॉट, आई वंडर वाई आई कुड नॉट किल हिम, और दिस इज द लास्ट सेंटेंस। वो सोच रहे हैं कि मैं क्यों नहीं मार पाया उसको, क्यों, या तो उसको समुंदर में फेंक देते या पुलिस को जो हैंड ओवर कर देते तो वो मर जाता, या वहीं छोड़ देते तो भी वो मर जाता, तो वो क्यों नहीं मार पाया। ही वॉज जस्ट थिंकिंग कि वाई आई कुड नॉट किल हिम। सो दिस इज़ द एंड ऑफ दिस लेसन। एंड यहाँ पे ये जो स्टोरी है बेसिकली द इट इज़ अबाउट द ड्यूटी एंड पेट्रियटिज्म। डॉक्टर सड़ाऊ जो है ही वॉज ए पेट्रियटिक, जापनीज थे, वेरी पेट्रियटिक, और वो जानते थे कि जो अमेरिकन्स हैं वो उसके उनके एनिमी हैं, मगर फिर भी उन्होंने इसकी जो प्रिजनर था उसकी सेवा की, उसको बचाया, बिकॉज एज ए डॉक्टर उसकी जो फर्स्ट ड्यूटी है वो है कि कोई भी व्यक्ति, उसमें ये नहीं है कि वो प्रिजनर है, अमेरिकन है, जापनीज है, कहाँ का है, कहीं का भी व्यक्ति हो उसको उनको बचाना है, अगर वो उसको बचा सकते हैं तो उसको मरने नहीं देंगे। दिस इज़ द बेसिक एसेंस ऑफ दिस स्टोरी दैट यहाँ पे जो ड्यूटी है वो पहले आती है बजाय कि पेट्रियटिज्म, यानी इंसानियत पहले है और आपका जो पेट्रियटिज्म, वेदर यू आर अमेरिकन और जो भी हो उसके। एंड देन एक तो ये, और इनफैक्ट प्रेजुडाइज जो है वो काफ़ी गलत होता है, क्योंकि हर इंसान एक जैसा नहीं होता है, बट इनफैक्ट वी सी बोथ, इनफैक्ट डॉक्टर सड़ाओ आल्सो हैव अ प्रेजुडाइज, वाइल हैना आल्सो हैव द हैना आल्सो दे आर बोथ प्रेजुडाइज, एंड अमेरिकन्स आल्सो हैव अ प्रेजुडाइज अगेंस्ट द दिस जैपनीज। ओके, so this is the end of this story. If you have any question, you may ask me on my number. Thank you very much, and then we will be having the question answers.